फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं जो हॉट वाटर होता है वो कोल्ड वाटर के मुकाबले ज़्यादा जल्दी आइस में कन्वर्ट हो सकता है। फैक्ट नंबर 2, आप तो जानते ही होंगे कि चींटियाँ कितनी हार्ड वर्किंग होती हैं, लेकिन शॉकिंग बात तो ये है कि चींटियाँ कभी भी नहीं सोती। फैक्ट नंबर 1, आपने कभी न कभी तो ये ज़रूर सोचा होगा कि जब भी हम लोग छींकते हैं तो लोग हमें ब्लेस यू क्यों बोलते हैं। लोग हमें ब्लेस यू इसीलिए बोलते हैं क्योंकि जब हम स्नीज करते हैं तो हमारी हार्ट बीट 1 मिली सेकेंड के लिए रुक जाती है। आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक दीजिए। थैंक्स।